हेलो फ्रेंड्स, जैसे आप देख सकते हो मेरी स्क्रीन पे आज दो वर्ड्स लिखे हुए हैं, करैक्टर एनिमेटर। तो जैसे मैं आपको एडोबी इलस्ट्रेटर की बहुत सारी क्लासेस दे चुका हूँ और आगे भी ऐसी क्लासेस बहुत सारी आएंगी, डेफिनेटली आएंगी। यूट्यूब, स्टॉक फोटोग्राफी सब कुछ आएगा, बट जो आप करैक्टर्स डिज़ाइन कर रहे हो या कुछ भी आप बनाते हो बट उसको आप एनिमेट नहीं कर पाते, उसीलिए मैंने सोचा कि चलो बीच बीच में कुछ कुछ क्लासेस मैं करैक्टर एनिमेटर की बीच में देना शुरू करूं, आपको समझ आ जाए कि ये करना कैसे है और इसमें आपको ये चीज़ पता चल जाए कि जो आप करैक्टर बना रहे हो अगर वो एनिमेट हो, किसी तरह से कुछ चीज़ यूज़ करे तो वो होता क्या है। ठीक है, तो इसी के ऊपर एक सॉफ्टवेयर है जो मेरे पैकेज के साथ आया था जब मैंने अडोबी को परचेज़ किया था क्रिएटिव क्लाउड के ज़रिए। तो उसमें एक पैकेज साथ में आया था, अडोबी करैक्टर एनिमेटर 2019। तो ये मैंने इंस्टॉल बहुत देर से किया हुआ है, मैं इसको यूज़ भी करता रहता हूँ कुछ अपनी एनिमेशंस बनाने के लिए। बट आज मैं आपको इसके ऊपर कुछ दिखाने वाला हूँ कि ऐसे इसमें एनिमेट कैसे होगा। ठीक है, तो ये एक अलग से सॉफ्टवेयर है, ये किसी को इंक्लूड नहीं करता। मैं AI फाइल्स के ऊपर ही काम करने वाला हूँ, कोई फोटोशॉप या कुछ नहीं कर रहे। बाकी क्लासेस हम लोग सीखेंगे, बड़े आराम से सीखेंगे, बट ऐसा नहीं है क्योंकि फ़ोटोशॉप बहुत ही ज़्यादा वास्ट है। पहले आप करैक्टर को बनाना सीख गए हो, अभी आप थोड़ा सा उसको एनिमेट करना सीख जाओ ताकि आप कुछ प्रोजेक्ट्स उसमें लेकर अर्न करना सीख जाओ। तो आइए इस चीज़ को शुरू करते हैं। तो जो लोग मुझे नहीं जानते मैं उनको बता दूं, मेरा नाम है अंकित, मैं आपका स्वागत करता हूं आनव क्रिएशंस में। मैं आपका डिजिटल मेंटोर, एक ग्राफिक डिज़ाइनर, एक इलस्ट्रेटर हूं आपके लिए। तो आज मैं आपको सिखाने वाला हूं करैक्टर एनिमेटर। जो लोग मेरे चैनल पे अभी नए आए हैं उनसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और बेल आइकन के साथ ऑल नोटिफिकेशन सेट कर लीजिए कि आपको मेरी आने वाली हर वीडियो, हर नोटिफिकेशन ईजिली मिल पाए। ठीक है फ्रेंड्स, सो लेट्स गेट स्टार्टेड। वेलकम बैक फ्रेंड्स, मैं आपके सामने ओपन करने वाला हूं अपना करैक्टर एनिमेटर सॉफ्टवेयर। तो मैं आपको बेसिक से सिखाना चाहता हूं कि वो सॉफ्टवेयर कैसे वर्क करता है, कैसे काम करेगा। जब भी आप उसको ओपन करेंगे तो आपको इस तरह की एक विंडो मिल जाएगी। मैंने यहाँ पे मेरा कैमरा शो होता है, आपके पास भी यहाँ पे आपका कैमरा शो होगा। ठीक है, मैंने अपनी जो स्क्रीन है वो ब्लर कर रखी है। ठीक है, आपको वो अपनी प्रॉपर स्क्रीन आपको दिखेगी। ठीक है, बट उसके ब्लर करने का मतलब ये नहीं है कि आपको कोई चीज़ मैं समझाऊंगा नहीं। सो डोंट वरी, आपको सब कुछ समझ आने वाला है। सबसे पहले मैं आपको कुछ इसका छोटा सा एक इंटरफेस समझा दूं कि इसमें होता क्या है। ठीक है, इलस्ट्रेटर से थोड़ा सा डिफरेंट है बट हाँ काफ़ी इंटरेस्टिंग है। इसमें कुछ एनिमेशंस बनती हैं। इसमें होता क्या है, ये है आपकी यहाँ पे प्रोजेक्ट विंडो। प्रोजेक्ट विंडो मतलब जैसे आपकी लेयर्स होती हैं वैसे यहाँ पे आप अपनी रॉ मटेरियल को इकट्ठा करके रख सकते हो। क्लियर? और ये है आपका सीन, जो भी आप रिकॉर्ड करोगे वो यहाँ पे आपको पहले शो होगा, उसके बाद आप इसकी रिकॉर्डिंग करोगे। पहले आज की जो क्लास है वो छोटी सी बेसिक इंट्रोडक्शन क्लास है ताकि मैं आपको हर चीज़ समझा सकूँ कि कौन सी चीज़ कैसे कहाँ पे क्या वर्क करती है। ठीक है, यहाँ पे आती है आपकी टाइमलाइन। आपने 10 सेकंड का बनाना है, 20 का बनाना है, 25 का बनाना है, जो भी बनाना है आप बड़े इजीली यहाँ पे बना सकते हो। यहाँ पे आती हैं प्रॉपर्टीज़, मतलब जो आप यहाँ पे काम कर रहे हो उसको आपने कुछ चेंजेस करनी है, उसकी प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे आएंगी इस विंडो पे। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको कुछ और इंटरफेस बता दूँ। सबसे पहले फाइल मेन्यू। फाइल मेन्यू में न्यू प्रोजेक्ट, ओपन रिसेंट, जो हर चीज़ में नॉर्मली होता आया है वैसे ही होता है। ठीक है, उसके बाद सेव एज, ओपन करैक्टराइजर, इंपोर्ट, एक्सपोर्ट। मैं आपको इंपोर्ट करना भी सिखाऊंगा। मैंने एक नया करैक्टर इंपोर्ट किया है, वो भी मैं आपको आज की इंट्रोडक्शन क्लास में सिखा दूंगा। आपको जो भी एनिमेटर चाहिए आप डायरेक्टली एडोबी की वेबसाइट पे जाके वहाँ से इंपोर्ट डायरेक्ट कर सकते हो। कैसे होगा वो मैं आपको आज इस क्लास में बताने वाला हूँ, सो स्टे ट्यून्ड। नेक्स्ट है एडिट। एडिट में सब कुछ वैसे ही होता है, अंडू, डिलीट, 2 आइटम्स, जो भी उसने किया होता है उसका छोटा सा ब्रीफ इंट्रोडक्शन यहाँ पे आपको दिखा देता है। रेडू, कट, कॉपी, पेस्ट, डिलीट, डुप्लीकेट, स्प्लिट, फाइंड, एडिट,
कीबोर्ड शॉर्टकट्स और प्रेफरेंसेस। ये बेसिक है जो आपके एडोबी इलस्ट्रेटर में भी ऐसी चीज़ें आपको भी देखने को मिल जाएंगी। नेक्स्ट यहाँ पे आता है सीन, वहाँ पे आपका आता है इमेज, यहाँ पे आता है सीन। इलस्ट्रेटर में इमेज या ऑब्जेक्ट लिखा होता है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आता है अगला है पपेट। पपेट क्या होते हैं कि जो भी आपका करैक्टर है उसके अगेंस्ट जो पपेट है, जो आपका करैक्टर है, वो कैसा यहाँ पे इंपोर्ट करना है उस चीज़ को यहाँ पे दिखाएंगे। नेक्स्ट चीज़ टाइमलाइन, कितने टाइम की होनी चाहिए, कैसा होना चाहिए, रुकना चाहिए, चलना चाहिए, वो सारी सेटिंग्स यहाँ से करने वाले हैं हम लोग। नेक्स्ट चीज़ विंडोज़ सेम है बट थोड़ी सी डिफरेंट रहेंगी क्योंकि वो स्टिल होती है, ये थोड़ी सी मूवेबल होती है। विंडोज़ बाकी इसमें सेम रहती है, वर्क स्पेसिस, स्टार्ट, रिग, रिकॉर्ड, स्ट्रीम ऐसे रहता है। आपके इलस्ट्रेटर में यहाँ पे एसेंशियल्स, ग्राफिक, इन्फोग्राफिक्स ऐसी चीज़ें रहती हैं, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ हेल्प इज सेम एंड वर्जन इज ऑल्सो हैज़ बीन गिवन हियर, ठीक है। तो सबसे पहले अभी शुरू करते हैं, इसको शुरू कैसे करना है। शुरू करने का बेसिक मेजर फंडा क्या होता है, ठीक है। रिकॉर्ड पे सेट रहता है हमेशा आपका, अदरवाइज अगर आपके पास फर्स्ट टाइम आप खोल रहे हो तो वो आपको पूछेगा कि आपको कौन सा करैक्टर चाहिए। मैंने ऑलरेडी इसको यूज़ किया हुआ है तो मेरे को डायरेक्टली ये विंडो खोल के देता है वो। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा स्टार्ट पे। जैसे ही मैंने यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक किया, ये आपको कुछ इस तरह की विंडोज़ आपको खोल के देगा, ठीक है। मैं पहले आपको करैक्टर खोल के दिखाता हूँ, उसके बाद मैं आपको जो इंपोर्ट वाला सिस्टम है वो दिखाता हूँ। पर देखिए यहाँ पे करैक्टर्स के ऊपर काफ़ी चीज़ें लिखी हुई हैं, ब्लैंक फेस फोटोशॉप, ब्लैंक फेस इलस्ट्रेटर, चलो है फोटोशॉप, चलो है इलस्ट्रेटर, ठीक है। ऐसी कुछ चीज़ों में इलस्ट्रेटर और फोटोशॉप दोनों चीज़ें आएंगी। आप कुछ भी यहाँ से सेलेक्ट आप कर सकते हो। इवन मैं आपको ये भी सिखाऊंगा कि आप अपना खुद का करैक्टर कैसे डिज़ाइन कर सकते हो। मैं यहाँ पे ब्लैंक फेस इलस्ट्रेटर पे क्लिक कर रहा हूँ, मैं ब्लैंक फेस से शुरू करने वाला हूँ। तो ब्लैंक फेस में यहाँ इलस्ट्रेटर में क्लिक करूँगा तो ये फाइल आपकी जाके इलस्ट्रेटर में खुलेगी। अब आप कहोगे कि यहाँ पे क्यों खुली है, क्योंकि हमने ब्लैंक फेस इलस्ट्रेटर में क्लिक किया। वो कहता है कि अगर आपको कुछ चेंजेस करने हैं तो आप कर सकते हो। इसकी चेंजेस कहाँ दिखेंगी, मैं लेयर का पैनल निकाल के यहाँ रख रहा हूँ, मैं इसको बंद कर देता हूँ। इसकी चेंजेस सारी आपको लेयर्स में दिखेंगी। इसको खोलेंगे तो देखिए करैक्टर, हेड, आई, नोज़, टंग, उसके जो भी एक्सप्रेशंस हैं वो सारे के सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। ये बनाए कैसे जाएंगे, ये यूज़ कैसे होंगे, इसको चेंज कैसे कर सकते हैं, मैं आपको डेफिनेटली इसका हर चीज़ बताऊँगा। बट आज नहीं, आज पहले हल्की फुल्की सी इन्फॉर्मेशन क्लास है, इंट्रोडक्शन क्लास है, ताकि आपको कुछ चीज़ समझ आ जाए, ठीक है। इसका कलर चेंज करना है, आप डेफिनेटली यहाँ से कर सकते हो। यहाँ पे जाइए और इसको रेड कर दो तो आपका ये कलर चेंज हो गया। सेव करोगे और अपने अब जाते हैं करैक्टर एनिमेटर के सॉफ्टवेयर में। यहाँ जाएंगे तो ये देखिए आपको ये यहाँ पे प्रिपेयरिंग सीन करके आपका कलर यहाँ पे चेंज कर चुका है। सो दिस इज़ द बेसिक आइडिया जो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। आपको एक्सटर्नल वेबकैम लगाना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे अपना कैमरा सेलेक्ट कर सकते हो। मैं इंटीग्रेटेड कैमरे का यूज़ करता हूँ क्योंकि कैमरा इसमें कुछ ज़्यादा यूज़ नहीं होता। जो देखिए जैसे जैसे मेरी यहाँ पे वॉइस सिग्नल्स आ रहे हैं, मैं यहाँ पे बोलता जा रहा हूँ तो ये यहाँ पे बोली जा रहा है। यहाँ पे उसके जो लिप्स हैं वो चेंज हो रहे हैं, आप समझ सकते हो। अब देखिए मैं स्क्रीन की ओर देख रहा हूँ बट फिर भी इसकी आंखें यहाँ वहाँ मूव हो रही हैं। वो इसलिए क्योंकि ये सेट नहीं कर पा रहा है कि ये कैसे है। मैं अपनी गर्दन सीधी रखूँ, कैसे रखूँ, वो उसको नहीं इमेजिन कर पा रहा। मैं एक बार उसको सीधा देख के यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आता है सेट रेस्ट पोज, कि जहाँ पे जैसे अपनी गाड़ी होती है उसको 0 पे रेस्ट करना होता है, वैसे ही इसको रेस्ट पोज देना होता है। तो मैं सीधा देख के एक बार इसको रेस्ट पोज इसको डिफाइन कर देता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे इसको रेस्ट पोज दिया। अब जैसे मैं गर्दन हिलाऊंगा तो ये अपनी आंखें भी हिला रहा है, मुंह भी हिला रहा है, और अगर मैं ऐसे ऐसे हिलाता हूँ तो ये ऐसे ऐसे भी अपनी थिंग्स को चेंज करता जा रहा है। इवन अगर मैं अपने आईब्रोज हिलाता हूँ, देखिए ये मेरे आईब्रोज को देख के भी आईब्रोज हिला पा रहा है। देखिए मैं जीभ निकाल रहा हूँ तो ये अपनी टंग बार निकालता है।
मैं अपना यहाँ पे कुछ भी करता हूँ, किसी तरह की भी एनिमेशंस करता हूँ तो वो यहाँ पे कर लेता है। अब बात करते हैं छोटी सी और बात कि इसको रिकॉर्ड कैसे करना है। रिकॉर्ड करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे रिकॉर्ड का बटन प्रेस करना है। यहाँ पे आपको 30 सेकंड तक की ये रिकॉर्डिंग करके देगा। सपोज करो मैं यहाँ से रिकॉर्ड कर रहा हूँ, रिकॉर्डिंग शुरू होने वाली है। जैसी शुरू होगी यहाँ पे ये देखिए टाइमलाइन चलनी शुरू हो चुकी है। टाइमलाइन चलते चलते ये जाएगी आगे आगे, आपको रिकॉर्ड करके प्रॉपर ये दे देगी जो भी आपको यहाँ पे बोलना है। गुस्से का एक्सप्रेशन, हंसी का, आंखें हिलानी है या कुछ भी आपको यहाँ पे करना है तो वो आपके फेस को रिकॉग्नाइज करके यहाँ पे चेंजेस कर देगा। तो ये है बेसिक कैरेक्टर एनिमेटर का सॉफ्टवेयर जो आपको बहुत ही यूनिक वे से काम करना सिखाएगा। जैसे ही अपनी रिकॉर्डिंग यहाँ पे कंप्लीट होती है, यहाँ पे ये रुक जाएगी और मैं इसको स्टॉप करके इसको दोबारा से अगर मैं प्ले करके देखूँ तो ये जैसी शुरू होगी यहाँ पे ये देखिए टाइमलाइन चलनी शुरू हो चुकी है। टाइमलाइन चलते चलते ये जाएगी आगे आगे, आपको रिकॉर्ड करके प्रॉपर ये दे देगी जो भी आपको यहाँ पे बोलना है। गुस्से का एक्सप्रेशन, हंसी का, आंखें हिलानी है, अगर कुछ भी आपको यहाँ पे करना है तो वो आपके फेस को रिकॉग्नाइज करके यहाँ पे चेंजेस कर देगा। तो ये है बेसिक कैरेक्टर एनिमेटर का सॉफ्टवेयर। ठीक है फ्रेंड्स, इसको सेव करने का मेथड वही है जैसे हम करते आए हैं। जैसे आप इसको पॉज करोगे या स्टॉप करोगे, आपका यहाँ पे कैमरा दोबारा से चालू हो जाएगा। इसको एक्सपोर्ट करने का जो मेथड है वो मैं आपको डेफिनेटली बताऊंगा, अभी नहीं बता रहा हूँ क्योंकि पहले आप इसको अच्छे से समझ लीजिए, स्टडी कर लीजिए, उसके बाद मैं इसको डेफिनेटली आपको बताने वाला हूँ। जो भी हमारे चैनल पे नए आए हैं उनको रिक्वेस्ट है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को अभी से लाइक कर दें और अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर करें। आगे इसमें बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। थैंक यू वेरी मच, हैव अ गुड डे।